सबसे ज्यादा तुम्हारी जिंदगी में जिनकी इंपॉर्टेंस है वो तुम्हारा बाप और तुम्हारी माँ है। अब्बा ने 2-4 चपेट लगा दिया, कोई मसला नहीं है। आप देखो यार, FIR कट रही है बापों के खिलाफ। अब्बा ने थप्पड़ मारा, FIR राइट्स। तू क्या है, तेरी औकात क्या है? मुझे याद है, अल्लाह मेरे वालिद की मगफिरत फरमाए, एक दफा हमारे अब्बा ने हमें तबीयत से चपेट लगा दी है। तकरीबन मौलाना बन चुके थे, गलती मेरी नहीं थी, किसी ने गलत शिकायत लगाई थी। तो मुझे याद है कि मुझे बड़ा गुस्सा सा आया, थोड़ी सी मेरी आवाज ऊंची हो गई अब्बा के सामने। लेकिन हम चूंकि भाई अल्लाह को मानते हैं, हमारे जहन में आया भाई गलती अब्बा की हो या हमारी हो, अब्बा सो रहे हैं, ये नाराजी में सो रहे हैं। अगर इस रात अब्बा का इंतकाल हो गया तो ये नहीं देखा जाएगा कि ये सही नाराज हुए थे या गलत नाराज। मुझे इतनी निदामत हुई है, मैंने रात को अपने वालिद को सोते हुए में उठाया है। मैंने कहा सुबह तक इंतजार नहीं करूंगा, और सोते हुए में उठा के उनसे माफी मांगी कि दिल साफ हो जाए। गलती नहीं थी, अपने ऊपर डाल दी, मेरी गलती, आइंदा शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। मेरे वालिद इतना खुश हुए, इतनी दुआएं दी हैं। अल्लाह ने वालिदैन का दिल औलाद से 1 करोड़ गुना ज्यादा बड़ा रखा है। रिश्ता ऐसा बनाया अल्लाह ने, और आज हमारे मीडिया ने इस रिश्ते की हैसियत 2 टके की नहीं छोड़ी। स्कूलों में बच्चों को बदतमीज बनाया जा रहा है। तुम्हारा बाप पानी मांगे, खुद उसको बोलो खुद पियो, ये स्कूलों में सिखाया जा रहा है आपके। अगर मैं सेकुलर होता मेरे भाई, मैं ये हरकत ना करता।